एक जंगल में एक चालाक लोमड़ी रहती थी। एक दिन उसने देखा कि एक छोटा खरगोश मीठे मीठे गाजर खा रहा है। लोमड़ी बोली, मुझे भी थोड़ी गाजर दो ना। खरगोश हंसकर बोला, जरूर, लेकिन पहले तुम मेरी मदद करो और ये सूखे पत्ते साफ कर दो। लोमड़ी ने सोचा, क्यों ना मदद किए बिना ही गाजर छीन लूं। वह गाजर लेने के लिए आगे बढ़ी, लेकिन फिसलकर कीचड़ में गिर पड़ी। छपाक! खरगोश ने उसे उठाया और बोला, लोमड़ी बहन, दूसरों की चीजें छीनने से बेहतर है कि मेहनत से कमाओ। लोमड़ी को अपनी गलती समझ आ गई। उसने पत्ते साफ किए और खरगोश ने उसे गाजर दे दी।